So hello everyone, welcome back to my channel. Today we have with us Gaurish Soni at the rate Kunchlo. So hi Gaurish, how are you? I'm very fine, Tanisha. What about you? I'm also good. So can we have an introduction about you? Yes, sure. So hello everyone, my name is Gaurish. I have a YouTube channel named Kunchlo, and this year in NEET 2021, it was my first attempt and I got 645 marks and an All India rank of 4823. And I'm from Maharashtra. That's very great. First attempt mein NEET nikalna is a big thing, you know. I cleared NEET in third attempt. So, bahut sahi hota hai jab first attempt mein NEET nikal jaata hai. But Tanisha, your story is very different from you. And honestly, with the rank and the marks that you have got, I am happy for you, but also a little bit jealous, I'll be very honest. Okay, so same goes for me. You also cleared NEET first attempt. Okay, so many of my subscribers were asking how to manage boards with NEET, and I thought ki agar main kisi aise insaan se baat karu jisne just abhi NEET clear kiya wo bhi first attempt mein, so that would be great. Even though is all boards cancel ho gaye the, but I'm sure till the day that they got cancelled us din tak tumne prepare to kiya hoga boards ke liye. Right. So I'll give you some questions, okay, that I've prepared. So how many months before boards you started to prepare for it? आई थिंक जब टाइम टेबल आया तब से डिसाइड किया कि उसके लिए पढ़ेंगे, बिकॉज आई अंडरस्टैंड सो मेनी पीपल आस्क यू, एंड मेरा भी चैनल है, मुझे भी बहुत सारे लोग पूछते हैं कि बोर्ड के साथ कैसे मैनेज किया NEET. आई डोंट थिंक सो उसमें कोई मैनेज करने जैसा है. अगर आपको कोई भी बताएगा, फॉर एग्जाम्पल तनिषा और मी और एनी अदर बिग अचीवर ऑफ NEET विल टेल यू कि उन्होंने कोई बोर्ड का एज सच स्ट्रेस नहीं लिया, एंड दैट इज समथिंग दैट आई वुड लाइक टू सजेस्ट ऑल ऑफ यू कि बोर्ड जो है वो बाय प्रोडक्ट है. अगर आप NEET अच्छे से करोगे, NEET का सिलेबस अच्छे से पढ़ोगे, तो आपका बोर्ड भी आसानी से निकल जाएगा. ओनली इंग्लिश और इन माई केस ज्योग्राफी, हिंदी, दोज आर द सब्जेक्ट उसमें आपको प्रॉपरली टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा, बट दैट इज ऑल्सो नथिंग लाइक रॉकेट साइंस. कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत ईजीली आपका हो जाएगा. सो कितने मंथ्स पहले, आई थिंक 15 डेज जब से बोर्ड शुरू होने वाले थे. सपोज अगर पहला पेपर है तो उसके 15 दिन पहले मैंने शुरू किया, वो भी बहुत कम, मतलब सिर्फ इंग्लिश हिंदी थोड़ा बहुत. दो सब्जेक्ट्स लाइक इंग्लिश हिंदी में बस एक बार स्टोरी पता चल जाती है एंड देन यू कैन मेक इट इन योर वर्ल्ड. या लाइक व्हेन आई द अमाउंट ऑफ, हां बोलो. या the amount of resources which are available today, sab kuch pre-prepared aapko mil jata hai, to aapko koi as such bahut self-study karne ki zarurat nahi. You can easily get the resources on YouTube for free. Yeah, I agree. When I prepared for boards, I remember ki main bas NEET ka hi padhti thi aur usi se sab school ke exams and boards ho jate the. I don't know, like maybe shayad because hum log ko objectives ka aadat hota hai to wo subjective mein likhne mein dikkat hota hai, but thoda bahut words bana ke likh do, you'll get marks, I think. Yeah. So, I agree. So okay. So did you give any mock test or sample papers for boards or just previous year question papers? So हमारे साथ जो हुआ, we are the experimental batch. हमारे जो मैं महाराष्ट्र बोर्ड का हूँ, तो हमारे बिल्कुल हमारे टाइम पे ही उन्होंने पूरा सिलेबस चेंज किया. सो ऑल द बुक्स, वेदर इट इज फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, इंग्लिश, हिंदी, ज्योग्राफी, एवरीथिंग उनका सिलेबस चेंज हो गया था. सो देयरफॉर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल पार्ट करती है, वेदर इट इज NEET और इवन बोर्ड एग्जामिनेशन, जो कि आप उसके करके आप अच्छे मार्क्स ला सकते हो, तो वो हमारे केस में बिल्कुल भी नहीं था. सो एवरीथिंग वाज न्यू, तो इसलिए मैंने प्रीवियस ईयर में नहीं कर पाया, क्योंकि वो सिलेबस ही चेंज हुआ था. बट मॉक टेस्ट और सैंपल पेपर भी ऑनेस्टली मैंने कोई बहुत सीरियसली कुछ दिए नहीं. हमारे जो इंस्टीट्यूट था, थैंकफुली वो थोड़ा बोर्ड की भी तैयारी सब पहले से ही कराते थे, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो के लिए. वो थोड़ा थोड़ा हमको हर चैप्टर पे, यू नो, 5 to 10 क्वेश्चन देते थे, सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो हमको सॉल्व करने रहते थे, और वो एक्चुअली हमसे बैठा के करते थे, लाइक अ प्रॉपर एमसीक्यू सिनेरियो जो रहता है एमसीक्यू टेस्ट का, बिल्कुल वैसे ही सिनेरियो रहता था बोर्ड के पेपर के लिए भी. तो उसमें हमारी प्रैक्टिस हो गई, तो दोज आर द ओनली मॉक्स विच आई गेव, एंड बट अपार्ट फ्रॉम दैट नो नथिंग, आई डिड नॉट गिव एनी मॉक्स और टेस्ट पेपर एज सच. एग्जैक्टली, आई डोंट नो, बोर्ड्स के लिए सब बहुत टेंशन में आ जाता है, बट सीरियसली लाइक बहुत बच्चे होते हैं जो पूछते रहते हैं हाउ टू मैनेज बोर्ड्स विद NEETs. एक्चुअली मतलब पूरे वीडियो में तुम लोग को यही पता चलेगा कि बोर्ड्स एक साइड में हो जाता है, तुम NEET को ही ढंग से प्रिपेयर कर लो.
अपने आप हो जाएगा. Nobody cares about the amount of percentage that you got in boards. मेरे को तो मतलब पूछते तो मेरे को सोचना पड़ता कि कितने मिले exactly. क्योंकि मैंने भी कभी इतना स्ट्रेस नहीं दिया बोर्ड के इस पे, और मैं वो सबको सजेस्ट करूंगा. बट हैविंग सेड दैट, अगर आपका कोई एक्सपेरिमेंटल बैच नहीं हो या फिर आप सीबीएसई वगैरह में हो, तो प्रीवियस ईयर आप कर सकते. दैट विल बी अ रियली इन अ वेरी शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम यू विल कवर मोस्ट ऑफ योर सिलेबस. सो प्रीवियस ईयर विल बी इम्पोर्टेंट. हमारे केस में हाउएवर ये सब नहीं था, बट अभी के जो केस है, वेदर इट इज महाराष्ट्र बोर्ड और एनी अदर बोर्ड और सीबीएसई, आई थिंक यू मस्ट डू प्रीवियस ईयर थोड़ा बहुत, उससे बहुत फायदा हो. Yeah, I agree. Because मैंने भी अपने टाइम पे सारे 10 years के जितने भी थे, I just go through all the questions. So मैंने देख लिया था कि कैसे लैंग्वेज में उसको लिखना है. उतने से ही I think काफी questions तो समझ ही आ जाते हैं. हाँ यही आएगा, वो आएगा. You can manage that. Everyone can manage that. Exactly. So and also like जैसे my stream was PCMB. I took maths also. सो स्कूल पे अब जैसे बहुत बच्चे होते हैं स्कूल नहीं मैनेज हो रहा है. सो मेरा ऐसा हालत था, मैं मैथ्स में लाइक 35 बेयर लाती थी कि बस पास हो जाऊं. मुझे सीरियसली फर्क नहीं पड़ता था स्कूल में मेरा क्या इमेज है. एक बार नीट निकल जाएगा ना, यू विल बी लाइक पूजा की जाएगी तुम लोग स्कूल में भी. तो इतना उस चीज को लेना ही नहीं है कि क्या हो रहा है स्कूल में. बस हाँ, तुमको पास होते जाना है, अटेंड करना है स्कूल ऑब्वियसली, बट बहुत ज्यादा उसको चढ़ाओ मत सर पे कि बहुत दिक्कत लेने लगो कि हाँ स्कूल भी नहीं मैनेज हो रहा है, ये भी नहीं मैनेज हो रहा है. जस्ट फोकस ऑन वन थिंग एंड स्कूल अपने आप हो जाएगा. सो हाउ मच टाइम डिड यू टुक आउट फॉर सेल्फ स्टडी अमंग दिस बोर्ड्स, कोचिंग एंड नीट एवरीथिंग? सेल्फ स्टडी पे तो मेरा पूरा पूरा ध्यान नीट पे था ऑनेस्टली. कोचिंग इंस्टीट्यूट वगैरह भी मैं ऑब्वियसली जाता था, लेकिन अपार्ट फ्रॉम दैट आई थिंक अगर कुछ खास नहीं सिखा रहे कोचिंग इंस्टीट्यूट में, तो मैं सीधा सीधा बंक करके आई यूज्ड टू डू सेल्फ स्टडी बिकॉज फॉर बायोलॉजी स्पेशली, क्योंकि बायोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि आप खुद से, मेरे को तो लगता है कि कोचिंग से भी ज्यादा अच्छे से आप खुद से कर पाओगे, बिकॉज इट इज अ कम्प्लीटली, या इट इज कम्प्लीटली सेल्फ स्टडी ओरिएंटेड. And physics and chemistry, however, I used to do properly. I think COVID really helped me. मेरे को तो सच में बताऊंगा कि COVID के वजह से मेरे को इतना फायदा हुआ. I would have scored a little bit less. I definitely think so. अगर COVID नहीं होता, because I am an introvert kind of a person. More than introvert, I think I am someone who likes to be comfortable at home. तो मेरे को जो था, और मेरे को कोई discipline का issue नहीं है. Discipline is something I can stay motivated by myself. कोई टीचर नहीं चाहिए बताने के लिए कि तुम बैठो और तुम अभी पढ़ो और तुम ऐसा करो. आई एम दैट काइंड ऑफ पर्सन हु कैन मैनेज थिंग्स ऑन माय ओन एंड शेड्यूल में प्रॉपरली कर लेता था, तो इसलिए कोविड रियली हेल्प मी. तो आई थिंक कोचिंग वगैरह बोर्ड पे तो मैंने पूरे 11th में आई डोंट थिंक सो कभी एक भी बार मेरे दिमाग में आया कि भाई बोर्ड का भी कुछ करना है मुझे, बिल्कुल भी नहीं. पेपर वगैरह थे वो थोड़े बहुत दे देता था मैं जब भी देने थे ऑफ बोर्ड्स. एंड 12th स्टैंडर्ड में भी मैंने इतना कोई ध्यान नहीं दिया. बट आई वुड रियली लाइक टू सजेस्ट पीपल कि डू द थिंग्स विच यू फील आर इम्पोर्टेंट फॉर यू, जो आपको सूट करते हो. कोचिंग के मतलब आप है इसीलिए कोचिंग है, कोचिंग है इसलिए आप नहीं हो. आपको जो अपने हिसाब से करना है, या आपको जो अपने हिसाब से जो आपको सही लगता है आप वो हिसाब से करो, एंड कोचिंग की उतनी मदद लो जितनी आपको चाहिए कि विच यू थिंक यू नीड. तो दैट इज माय सिनेरियो. आई थिंक सेल्फ स्टडी वाज द नंबर वन प्रायोरिटी, एंड बोर्ड्स का आई ऑनेस्टली डिड नॉट पे एनी अटेंशन. So exactly, like अभी तो कोविड के कारण ऑब्वियसली स्कूल्स नहीं होते हैं. सो आई थिंक बहुत फायदा है तुम लोगों को इस चीज में, जो भी लोग हैं कि अभी ऑनलाइन सब चल रहा है. यू गॉट अ लॉट ऑफ टाइम फॉर सेल्फ स्टडी. लाइक व्हेन आई वाज इन स्कूल, मैं पीछे बैठ जाती थी क्लास के, एंड आई डिडंट यूज टू थिंक इवन कि आगे क्या चल रहा है. मैं बस अपना पढ़ती थी, अपना जो काम करना रहता था. एंड कोचिंग में बायो में अब सपोज तुमको सर पढ़ा रहे हैं एगारिकस का लाइफ साइकिल, नाउ यू नो कि इससे नीट में क्वेश्चन आते नहीं है. ठीक है, एक बार तुम जब पढ़ने लगोगे ना, तुमको रियलाइज होने लगेगा कि कहाँ से क्वेश्चन आते हैं कहाँ से नहीं आते हैं. यू रियलाइज दैट योर सेल्फ ओनली. तो फिर जब वो सब होता था, तो मैं पीछे बैठ जाती थी, मैं अपना बायो कर रही हूँ या मैं फिजिक्स केमिस्ट्री पे ज्यादा ध्यान देती थी. अब ऑब्वियसली 6 to 7 hours का स्कूल हो गया, 4 hours का कोचिंग हो गया, उसमें एक्स्ट्रा सेल्फ स्टडी के लिए टाइम निकालना इज टफ. तो वो स्कूल और कोचिंग में ही सेल्फ स्टडी का टाइम निकालना पड़ता है. एंड अब तो एनटीए का इतना वो है कि उसने बिल्कुल साफ कर दिया कि पेपर पैटर्न एनसीईआरटी बेस्ड ही है. सो यू नो कि क्या फॉलो करना है क्या नहीं फॉलो करना है. सो आई थिंक कि मतलब अपनी सेल्फ स्टडी इज नाउ द ग्रेटेस्ट थिंग जो मैटर करेगी. ऑल्सो इफ शायद मैंने मेंशन नहीं किया, बट मेरी जो कॉलेज था या फिर मेरा जो 11th 12th का स्कूल था वो डमी था.
तो मैं गया नहीं हूँ एक्चुअली, मैंने एक भी अटेंड नहीं किया है क्लास, ओनली प्रैक्टिकल्स एंड द पेपर वॉज द प्लेस वेयर जब मैं जाता था. सो दैट इज समथिंग विच आई डिड नॉट मेंशन बिफोर आई थिंक. तो मेरा डमी था तो दैट रियली हेल्प मी. तो मेरा उतना आर्स जो है बिल्कुल भी जाता नहीं था, इन्वेस्ट नहीं होता था उसमें. So the thing is ना कि बहुत बच्चे डमी स्कूल लेते हैं, बट सम स्टूडेंट्स के साथ मोटिवेशन का प्रॉब्लम होता है. लाइक मी, जैसे मैं अगर नॉन अटेंडिंग लेती तो शायद मेरे पे अच्छा असर नहीं होता, बिकॉज आई वॉज एन एवरेज स्टूडेंट इन क्लास 10th, ठीक है. एंड आफ्टर कमिंग टू स्कूल आई सॉ मेनी स्टूडेंट्स जो इतना पढ़ रहे हैं, जो इतना देख रहे हैं, और उनको देखते देखते मैंने पढ़ना स्टार्ट किया. इवन तो मुझे बहुत कठिनाई होती थी उस चीज में कि स्कूल भी जाना पड़ रहा है, कोचिंग भी जाना पड़ रहा है, बट समटाइम्स ना प्योर इन्फ्लुएंस बहुत होता है. So see that for yourself कि अगर non-attending में तुम बहुत ही lethargic हो जा रहे हो, या फिर तुम अपना वो ही नहीं कर पा रहे हो, अपना routine ही नहीं set कर पा रहे हो, तो so you should take an attending school only ताकि तुम्हारा routine बना रहे. So ये चीजें हैं जो खुद देखनी पड़ती हैं. एंड दूसरा motivation बहुत अच्छा कहा गौरिश ने कि वो खुद ही से आता है. आई डोंट नो वाई पीपल सर्च फॉर मोटिवेशन वीडियोज, वो खुद ही आता है. वो मुझे तो कभी नहीं आया कोई वीडियो देख के, वो खुद ही आता है. Right. एंड तनिषा, आपका सीबीएसई था क्या बोर्ड? हाँ, मेरा सीबीएसई था. टिल क्लास 10th आई वाज आईसीएसई, बट देन इट वाज सीबीएसई. ओके, देन सीबीएसई का तो यू डू एक्सपेक्ट कि स्ट्रिक्ट ही होगा अगर कॉलेज कर रहे हो तो 11th 12th का. माय स्कूल वाज लाइक वेरी स्ट्रिक्ट विद अटेंडेंस. इट मतलब वो रिक्वायर करता था 95% अटेंडेंस एंड 5 मार्क्स फॉर अटेंडेंस एंड 100 मार्क्स इन ईच सब्जेक्ट. सो वो बहुत ही ज्यादा इरिटेट करता था, बट मजा आता था मेरे को भी उसमें. उसमें मैं डिनाई तो नहीं करूंगी. सो ओके, या इवन माय कजिन ब्रदर हु इज इन डीएवी अहमदाबाद, उसके भी जो सीबीएसई स्कूल है वो काफी स्ट्रिक्ट है. बट एक बार एक चीज मैं बताना चाहूंगा, क्योंकि मेरा महाराष्ट्र बोर्ड था इसीलिए मैंने डमी लिया. बट अगर आपका सीबीएसई बोर्ड है और आपका स्कूल तनिषा जैसा है या फिर मेरे कजिन ब्रदर जैसा है, जो कि अच्छा स्कूल है, रेप्यूटेड स्कूल है और उसमें सिखा रहे प्रॉपरली है, तो इवन सीबीएसई स्कूल कैन हेल्प यू. क्योंकि एनसीईआरटी से ही पेपर आने वाला है पूरा के पूरा. हमारे जो स्टेट बोर्ड थे उसके सारे ही बुक अलग थे, फॉर ऑल द बुक, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, इंग्लिश, हिंदी, पूरे के पूरे अलग थे, बिल्कुल महाराष्ट्र बोर्ड के थे. और इसलिए मेरे को सीखना वो मतलब कंपलसरी नहीं था, या फिर वो सीखना सही नहीं था मेरे लिए. इट वॉज कम्प्लीट वेस्ट ऑफ टाइम. बट अगर आप सीबीएसई बोर्ड में हो, देन एक्चुअली आई वुड लाइक टू टेल दैट इट इज अ ब्लेसिंग फॉर यू. आई थिंक कोई डिसएडवांटेज नहीं, इनफैक्ट इट इज अ Yeah, it's a big advantage कि आपको NCERT से ही पढ़ाया भी जा रहा है, double पढ़ रहे हो आप NCERT, तो I think that is fantastic. Yeah, जब मैं 10th तक ICSE में थी, मैंने CBSE इसीलिए change किया था, यही सोच के कि मुझे extra books नहीं पढ़नी. So please, अगर कोई 10th का बच्चा देख रहा है तो ये याद रखना कि NEET में syllabus CBSE से आता है. So if you can change your school and go to CBSE, then do that. Because मुझे ऐसे realize हुआ, जैसे NTA ने तुरंत paper pattern बदला 2019 में, we didn't have an idea ना कि एकदम पूरा NCERT से आ जाएगा. उससे पहले तक बाहर से भी आता था questions. So तब लगता था कि अगर boards के लिए prepare कर लिया होता bio में तो ज्यादा अच्छे marks आ जाते. तो यार take it as a blessing कि हाँ, तुम्हारा school अगर CBSE है तो bio वगैरह तो बहुत अच्छे से पढ़ के जाओ, तुम्हारा उसी से बहुत काम हो जाएगा. Yeah, so, completely agree. Yeah. So, did you prepare any extra for boards? मतलब कि कुछ tips, tricks type की कुछ तुमने use की कि हाँ ये ऐसे करेंगे तो फिर boards के लिए भी इधर side by side prepare होता जाएगा. Like होता ना subjective questions answers लिखने में दिक्कत होती है थोड़ी. So how did you tackle that problem? I think I would like to actually dedicate this to my coaching, क्योंकि I think this is the only way उन्होंने मुझे help किया. I think NEET में तो कोई खास help नहीं हुई उनकी, लेकिन boards के point of view से definitely help हुई. They used to make us draw diagrams, जो कि biology के हमारे teacher थे, and they used to actually particular, and हम सब लोग करते थे कि अरे यार क्या NEET में नहीं आने वाले diagram, why are they making us do that? But actually it did help. वो diagram वगैरह उन्होंने जो सिखाए हमको करने के लिए, physics के teacher वगैरह हमको derivation वगैरह सिखाते, तो that is something that you can really focus upon because derivation important रहते. Chemistry का as such तो कुछ है नहीं, मतलब physical में आप वैसे भी solve करते हो, आपको बस एक structure पता होना चाहिए कि ऐसे ऐसे solve करना चाहिए. अगर मैंने महाराष्ट्र की मैं बात करूं, बिकॉज अगेन आई वॉज इन महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड, तो मैं इंग्लिश और हिंदी का पर्टिकुलरली मैंने यूट्यूब से बहुत ज्यादा मदद ली. मैंने एक्चुअली बहुत ज्यादा कंटेंट देखे. आपको ऐसा होना चाहिए कि एटलीस्ट आप अगर
ये बहुत प्रैक्टिकल अप्रोच है कि आप अगर पोयम या फिर चैप्टर वगैरह पढ़ रहे हो देन थोड़ी थोड़ी चीजें कि इसका समरी क्या है, इसके राइटर कौन है या फिर इसके पोएट कौन है, अगर कोई नॉवेल भी आपका अगर इंस्टीट्यूट दे रहा है आपको इंग्लिश में पढ़ने के लिए, तो आपको एटलीस्ट एक पेज तो लिख के आना चाहिए कि नॉवेल के बारे में एवरीथिंग. 10th स्टैंडर्ड में भी रहता था हमको, और नॉवेल का राइटर कौन है ये वो. तो ये छोटी छोटी चीज है जिसके आपको लिटरेचर में भी काफी ज्यादा मदद हो जाएगी. बिकॉज आई फील दैट नो मैटर आप कौन से बोर्ड में, अगर आप नीट के लिए पढ़ाई कर रहे हो तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायो आपका हो जाएगा. बट इंग्लिश हिंदी और ज्योग्राफी के लिए पर्टिकुलरली आई वुड लाइक टू से कि आप यू नो कुछ जैसे आपको एटलीस्ट इतना पता होना चाहिए पोयम का पूरा नाम प्रॉपरली क्या है, यू नो इसके पोएट कौन है, इसमें समरी क्या है. तो अगर आप इतना इतना भी करते हो ना तो बहुत ज्यादा मदद हो जाएगी. अगेन आई वुड लाइक टू से लिटरेचर में वैसे भी अनसीन पैसेजेस और सीन पैसेजेस ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है. इसमें बहुत काफी हद तक परसेंटेज इसका भी आता है, तो ये आपके क्लियर कट आपको मार्क्स मिल जाते हैं. सो दिस आर द थिंग, आप अपने मनपसंद सब्जेक्ट उठाइए. फॉर एग्जाम्पल मेरे लिए तो आई वॉज वेरी श्योर कि मेरे से मैथ नहीं होगा बायोलॉजी के साथ में, और आई वॉज ऑल्सो वेरी श्योर कि हिस्ट्री इज नॉट समथिंग दैट आई लाइक, सो आई पिक अप ज्योग्राफी एंड दैट रियली हेल्प मी. सो पिक आउट द सब्जेक्ट विच यू फील दैट यू कैन डू इन शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम एंड विच विल बेनिफिट यू. सो या दोज आर द थिंग, मतलब पढ़ना नहीं है बिल्कुल, ऐसा भी नहीं करना है, बट आपको वेरी मतलब बहुत इंटेलिजेंटली डिस्टिंग्विश करना है कि इतना टाइम मैं बोर्ड को दूंगा, इतना टाइम नीट को दूंगा, और उससे बहुत इजीली हो जाएगा. आई थिंक इट इज नॉट समथिंग टू बी मतलब बहुत आपको उसके बारे में टेंशन आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है. धीरे धीरे एवरीथिंग विल बी ओके. एग्जैक्टली द थिंग यू मेंशन कि सब्जेक्ट वही चूज करना जो तुम कर पाओ. लाइक मेरे केस में मेरे पापा ने मुझे कहा था मैथ स्लो एज अ प्लान बी, कि अगर तुम्हारा नीट नहीं निकला तो तुम इंजीनियरिंग में जाओ. इट इज अ एवरी फादर सेज दिस, दिस इज द मोस्ट जेनेरिक थिंग. इवन मैंने भी 11th स्टैंडर्ड में मैथ लिया था उसके वजह से. या सो ओके, सो एट फर्स्ट आई वाज लाइक ठीक है क्लास 10th जैसे ही होगा मैथ्स, बट देन मैंने saw the syllabus and I was like shit dude क्या हो रहा है मुझसे तो हो गया ही नहीं. बट somehow मैनेज करना पड़ता है. देखो वी वोंट मतलब आई वोंट से कि मैं बहुत पढ़ लेती थी मैथ्स या क्या, बट हाँ मैं मेरे भी एक ट्यूशन लगा के रखा था मैथ्स का, एंड फॉर्चुनेटली वो टीचर ऐसे थे कि वो जानते थे कि क्वेश्चंस कैसे आते हैं, तो उन्होंने तो मेरा काम बहुत कम कर दिया था. सो ये चीज थोड़ा स्मार्टली देखो, जस्ट सर्च आउट फॉर लोकल ट्यूशन्स, लाइक लोकल ट्यूशन सेंस होम ट्यूशन्स जो बहुत सारे होते हैं, जो जानते हैं कि इस स्कूल में किस टाइप के क्वेश्चंस देते हैं, समटाइम्स दैट हेल्प्स अ लॉट. एंड ऑल्सो प्लीज मैथ्स तो मत ही चूज करना, अगर कोई सोच के चूज कर रहे हो कि भाई फिजिक्स में मदद होगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है. बहुत बच्चे होते हैं ना दे थिंक कि फिजिक्स के लिए मैथ्स ले लेंगे तो बहुत सही रहेगा, मतलब आई थिंक उसको तो कोई काम ही नहीं है. आई थिंक अगर आप अच्छे इंस्टीट्यूट में हो और आपके फिजिक्स के टीचर अच्छे, तो वो आपको एनीवे बेसिक मैथ जो है 1 month या फिर 2 month तो सिखाएंगे ही, तो आप उसका बिल्कुल टेंशन मत लो. एंड आई थिंक दोनों नाव में सवारी मत करो, दोनों नाव में पैर रख के सवारी मत करो. वन ऑफ माई रियली गुड फ्रेंड दिस ईयर जो कि मेरे साथी थी 11th 12th में, तो उसने जो है मैथ्स भी लिया था एंड उसने बायोलॉजी भी लिया था, दो शी वॉज श्योर कि उसको नीट ही अच्छे से करना है, बट उसने शी एंड अप गिविंग जेई ऑल्सो नीट ऑल्सो. फिर उसने उसके बाद जो सीटे एग्जामिनेशन देती है विच इज अ महाराष्ट्र एग्जामिनेशन फॉर इंजीनियरिंग एंड बी फार्मा, उसमें भी उसने बायो का भी दिया मैथ का भी दिया, एंड अनफॉर्चुनेटली फिर उसको अभी रिपीट करना पड़ रहा है बिकॉज शी डिड नॉट स्कोर रियली गुड इन नीट. तो वही मैं सबको सजेस्ट करूंगा कि अगर आप वेरी वेरी आर यू एक्सट्रीमली श्योर कि आपको बायोलॉजी के साथ ही जाना है आगे, जैसे कि मैं था एंड मेनी स्टूडेंट दैट आई नो वेर वेरी श्योर, तो आप प्लीज भले 11th में मैथ ले लो लेकिन 12th में प्लीज आप एक ही सब्जेक्ट पे फोकस करो मेरे हिसाब से. तो आई थिंक ये महाराष्ट्र बोर्ड में फ्लेक्सीबल है कि 11th में यू कैन टेक दिस सब्जेक्ट एंड 12th में डिफरेंट, बिकॉज सीबीएसई में तो एक बार 10th के बाद आपने जो सब्जेक्ट ले लिया दे वोंट लेट यू चेंज. ओके okay, I was not aware of that. option दिए गए थे to choose between computer and maths. So, but I didn't choose computer even in 9th 10th, I went with economics. So, फिर इसलिए मैंने 11th 12th में भी computer नहीं choose किया, but I think that was my biggest mistake. तभी choose कर लेना चाहिए था, ज्यादा आराम से होता एंड बोर्ड में भी परसेंटेज बढ़ ही जाता उससे कहीं ना कहीं. सो ओके, सो ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है आजकल कोविड के कारण, इतना नेगेटिविटी है अराउंड, एंड सो व्हाट डिड यू डू एज अ स्ट्रेस बस्टर कि भाई अब
पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, कुछ और कर रहे हैं जिससे दिमाग हल्का और शांत हो थोड़ा. As I said, COVID was a blessing for me in disguise. In disguise, क्या it was a blessing for me in blessing costume only. So, I was so happy कि मतलब घर पे बैठने का. Obviously, I'm not insensitive towards so many hardship that people have to face, and वो definitely बहुत बड़ा issue था. You know, it has struck world. But मेरे case में, I think I was happy that मैं घर पे बैठ के कर पा रहा हूँ, because it was not my hometown जिसमें मैं coaching ली थी 11th 12th की. I belong to a very small village. तो मेरे को शिफ्ट करना पड़ा था टू अ बिगर सिटी, इन माय केस नासिक, टू हैव 11th एंड 12th कोचिंग. तो जब मेरे को कोविड वगैरह आया और वापस से मैं अपने विलेज में आ पाया, तो आई थॉट इट वाज वेरी काम कामिंग सिचुएशन फॉर मी कि मैं घर पे बैठ के, जहाँ पे मैंने मेरी पूरी जिंदगी 10th स्टैंडर्ड तक बिताई है उसमें मैं अभी 11th 12th का भी पढ़ाई कर रहा हूँ. सो इट वॉज वेरी हैप्पी मोमेंट फॉर मी. एंड एज अ स्ट्रेस बस्टर, या इट इज डेफिनेटली वेरी इंपॉर्टेंट टू टेक केयर ऑफ योर सेल्फ. What I used to do very religiously every single day, in fact I would like to say ki neet ke ek din pehle tak bhi maine kiya, was yoga. I think yoga is something which has been a very important part of my life, and wo bahut pehle se tha, from 8th standard only I'm doing it. So ye main suggest karunga ki physically you have to be at the right position, and mentally obviously also. Yoga help you to do both in short period of time, so that is something that I really took care of. एंड साथ में मेरा एक फिक्स टाइम भी था. फॉर एग्जाम्पल, अगर पूरा दिन का पढ़ाई हो गया, सारे टास्क मैंने कम्प्लीट किए, एक घंटा तो मैं आराम से यूट्यूब देखते रहता था. यूट्यूब हैज बीन समथिंग कि मेरा मतलब फेवरेट डेस्टिनेशन है वो अभी भी. लाइक अभी भी मेरे को इतना टाइम है, मैं आई कैन वॉच नेटफ्लिक्स एंड प्राइम एंड दिस एंड दैट, बट आई डू वॉच यूट्यूब ओनली, क्योंकि मेरे को बहुत मतलब दैट इज द मेन रीजन वाई आई टुक अप यूट्यूब एज अ थिंग टू डू पोस्ट नीट. सो these are the activities, obviously spending time with your family and this and that are very generic things to say, but you have to learn to be happy in yourself also. I was at a very comfortable position and a privileged position ki mera khud ka ek room tha mere ghar mein, which is which can be a blessing. Matlab since hum main, as I said, I am from a village, to aisa koi flat system nahi yahan pe, we have bungalows. तो फिर उसके वजह से बहुत मदद हो जाती है. बट आई अंडरस्टैंड कि सबकी सिचुएशन अलग है, बट आप जिस भी सिचुएशन में हो, डू नो दैट यू आर स्टिल बेटर देन मेनी अदर, एंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू बी ग्रेटफुल इन द सिचुएशन वेयर यू आर टुडे, बिकॉज व्हाट यू कैन अफोर्ड देयर आर मेनी पीपल हु यू नो जस्ट कांट. तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि दैट यू स्टे सेन. आई थिंक yoga and exercise is something that I would like to say everyone to consider. Thoda bahut walking kyun na ho, matlab thodi physical training is something which I would like to say. It is much more better than playing video games, I can definitely assure you all. So yeah, that is something that I took. That's true. Like main regular basis of physical exercise to nahi karti thi because I was a little lazy, but ha like kabhi kabhi after dinner matlab main mummy papa ke sath jaati thi niche walk karne, so that's a good stress buster. Just matlab hota hai ki ऑल्सो एक चीज बहुत ध्यान रखनी चाहिए कि लाइफ में पढ़ाई है, पढ़ाई लाइफ नहीं है तुम्हारा. सो यू शुड नो हाउ टू टेक केयर ऑफ योरसेल्फ. लाइक मुझे स्किन केयर बहुत पसंद है, तो आई यूज टू फाइंड दैट इज अ स्ट्रेस बस्टर. एंड ऑल्सो मैं अपने लिए रिवॉर्ड्स रखती थी कि चलो अगर आज मैंने ये काम कर लिया, आई ईट दिस, ओके आई एम अ वेरी बिग फूडी, ओके सो मुझे बहुत अच्छा लगता था कि ओके आज मैं ये कर लूंगी तो मैं कल ये मंगाऊंगी. एंड देन ऑल्सो जिनको सीरीज नेटफ्लिक्स या उससे बहुत ही ज्यादा होता है ना, यू शुड नो वेयर टू कंट्रोल योरसेल्फ. ऐसा नहीं है कि अब तुमको नेटफ्लिक्स पसंद है तो तुम देखे ही जा रहे हो उसको. तुम ऐसा कर लो कि तुमने इतना काम जो अपने टू डू लिस्ट में रखा था वो खत्म कर लिया, एंड देन वॉच इट. हाफ एन आवर तुम देख सकते हो आराम से, कोई भी 24 घंटा नहीं पड़ता है, ठीक है. एट मैक्स एफिशिएंसी निकलता है ना, वो केवल 8 घंटे का एट मैक्स निकलता है. उसके बाद बहुत टाइम होता है, तो फिर उसको एफिशिएंटली यूज करोगे टाइम को, तो तुमको अपने लिए भी टाइम मिल सकता है एंड पढ़ाई भी तुम्हारा अच्छे से होगा. Yes. So, yeah. I think simple things, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आपको आपको मजा नहीं आ रहा है और इंडिविजुअली आपको कोई खेलना है, तो वन थिंग दैट आई यूज टू डू इज स्किपिंग. स्किपिंग इज अ वेरी गुड फॉर्म कि आपको मतलब मजा भी आ जाएगा, आप यू नो यू विल वोंट फील लेजी, एंड बिल्कुल 15 मिनट में आपका इतना अच्छा ब्रेक वर्कआउट हो जाएगा. One thing that I also used to do, I feel that I can dance really well, though people around me say that you cannot, but still I believe that I can do it. So I used to dance also, matlab bilkul aap earphone, headphone, ya fir loud music laga lo, and just enjoy yourself. I think music can also play a really, really important part.
मेडिटेट वगैरह भी आप देख सकते हो, दो इट इज यू नो इजियर सेट देन डन, बट फिर भी आई थिंक 5 मिनट का कोई गाइडेड मेडिटेशन बोलते हैं उसको यूट्यूब पे, तो 5 मिनट गाइडेड मेडिटेशन, 10 मिनट गाइडेड मेडिटेशन, सो दीज आर समथिंग विच यू कैन डू वेरी पैसिवली, मतलब आपको कोई बहुत ज्यादा एनर्जी उस पर खर्च नहीं करनी पड़ेगी. इफ यू एंजॉय डूइंग समथिंग प्लीज अंडरस्टैंड दैट यू शुड टेक आउट टाइम फॉर इट. Yeah, exactly. The point you mentioned about music, actually headphones pehen ke ekdam jhoom jana, that's a great stress buster. Yeah. So okay. So yeah. Now we know ki boards ka pattern ab badal gaya. There's term right. one, term two. Term one is objective. It's fully objective, and term two is subjective. Okay. And do you think that changing this pattern to objective term one will help NEET students? I think it will, because apna NEET bhi pura ki pura objective hi rehta hai, so that will really feel like a mini test which you give of coaching ki acche se MCQs hai aur aap easily kar sakoge. Hamare case mein bhi kuch humko 5-10 question MCQ ke the, aur that was their big relief ki aapko pata hai ki ek MCQ ka ek mark mil jayega to 10 marks to chalo mil jayenge. So that is a really good it is a really good initiative which has been taken. I think it was taken for that student find it easier, because of all the online coaching, and we all know ki kitna difficult ho jata hai. So it is definitely a blessing for student, and I really feel that it will have positive impact on their percentage of boards. Yeah, exactly. Tum log ke liye aasan hai. Agar matlab objective hona is a good thing, because tumko subjective ke liye prepare nahi karna padega fir. Obviously baad mein karna padega, but beech mein jo ek exam ho raha hai usme objective, and you can secure maximum marks in that. मतलब सब्जेक्टिव में तो बहुत कम आते थे ना कि भाई हाँ थोड़ा सा लिखा आया, बट ऑब्जेक्टिव इज समथिंग इफ यू प्रिपेयर फॉर नीट यू कैन अचीव फुल मार्क्स. सो या आई थिंक दैट इज अ वेरी गुड इनिशिएटिव बाय सीबीएसई. सो ओके, एक और चीज होती है कि भाई हम लोग को आदत लगी रहती है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की, तो सब्जेक्टिव क्वेश्चंस करने के लिए कोई स्पेसिफिक तुम्हारा तरीका हो कि तुम नोट डाउन करते थे की पॉइंट्स कि हाँ यही आंसर में लिखना है, और यू हैड जस्ट अ मेंटल नोट इन योर माइंड कि हाँ आई विल राइट दिस इन द पैराग्राफ. I think इसके लिए एक मदद हो सकती है कि आप ओसवाल, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, ओसवाल साथ द बुक, जहाँ पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो है मतलब टॉपर्स ने किस हिसाब से लिखे वो भी सॉल्व पेपर आता है. तो आई थिंक इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू गो थ्रू सॉल्व पेपर. आई थिंक मेरे को बहुत सही लगता है वो चीज कि आप देखते हो, जो कि हमने 10th स्टैंडर्ड में भी किया ही होगा सबने, कि आप देखते हो कि टॉपर ने कैसी लिखी थी, या फिर व्हाट आर यू सपोज टू राइट, इन व्हाट फॉर्मेट आर यू सपोज टू राइट. अगर आप फॉर्मेट भी अच्छे से पढ़ लेते हो और समझ लेते हो कि ऐसे ऐसे लिखना है, देन इट कैन बी अ रियली रियली बेनिफिशियल पार्ट. तो आई थिंक दोज आर द थिंग. ऑल्सो पे अटेंशन ऑन स्पेलिंग, स्पेलिंग्स ऑफ द थिंग, क्योंकि हम यू नो नीट पॉइंट ऑफ व्यू से वी डू नॉट रियली फोकस. बायोलॉजी के इतने डिफिकल्ट कुछ कुछ टर्म्स होते हैं, हम बिल्कुल ध्यान नहीं देते उस पर. एंड जब लिखने में आते हैं तब एक्चुअली वी थिंक दैट माइटोसिस और मियोसिस के एग्जैक्ट स्पेलिंग क्या है. तो इवन शॉर्ट स्पेलिंग लाइक दैट यू कैन गेट रियली कंफ्यूज फॉर द पीपल लाइक मी स्पेशली, आई एम रियली बैड एट स्पेलिंग. सो दोज आर द थिंग दैट यू शुड फोकस अपॉन, कि स्पेलिंग वगैरह का भी चक्कर जो है वो प्रॉपरली पता होना चाहिए, बिकॉज वी डू नॉट पे अटेंशन व्हेन इट कम्स टू नीट. सो स्पेलिंग्स आर द थिंग. आई थिंक रिव्यूइंग टॉपर्स आंसर इज अ थिंग. एंड आई थिंक कोई बुरी बात नहीं अगर आप एक सिर्फ एटलीस्ट वन मिनिमम अगर आप एक पेपर सॉल्व करके खुद से देख लो तो, एंड मेक योर टीचर चेक इट ऑल्सो ऑन बिहाफ ऑफ यू. आई थिंक दैट कैन रियली हेल्प. आई थिंक वन पेपर इज मोर देन इनफ, स्पेशली फॉर लिटरेचर, फॉर इंग्लिश एंड हिंदी. आई थिंक आई डू फील कि एक आधा पेपर लिखने में कोई बुरी बात नहीं है. आई थिंक लेटेस्ट कोई प्रीवियस ईयर का उठाओ और एक लिखो. या So yeah, that's good. Like, मैं जब बोर्ड्स के लिए प्रिपेयर करती थी, नॉट बोर्ड्स के लिए प्रिपेयर, मैं बस जब कोई चैप्टर पढ़ती थी इंग्लिश या हिंदी में, सो व्हाट आई डिड वाज कि जो बुक के पीछे जो क्वेश्चंस दिए रहते हैं, या फिर मेरे स्कूल में क्या होता है ना, टीचर्स हम लोग को कुछ कुछ क्वेश्चंस लिखवा देते थे कि दीज आर इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस. सो व्हाट आई यूज्ड टू डू ना, कि मैं बस कुछ पॉइंट्स लिख लेती थी कि हाँ ये इंक्लूड करना है, एंड बिफोर एवरी एग्जाम आई जस्ट यूज्ड टू रिवाइज दोस पॉइंट्स. बाकी तुमको लैंग्वेज बनाना खुद आता है, बचपन से वही सीखा है कि वर्ड सेंटेंस बनाना. सो तुमको की पॉइंट्स पता होंगे ना, तो अपने आप आंसर बना लोगे. और टीचर्स भी केवल की पॉइंट्स ढूंढते हैं, दे वोंट सी कि तुमने कितनी अच्छी वो लिखी है, ये वो कुछ नहीं, वो बस की पॉइंट ढूंढेंगे कि तुम्हारा वो वर्ड प्रेजेंट है उसमें, एंड देन दे विल गिव यू मार्क्स. सो या दैट्स नो रॉकेट साइंस या, बस एक कहानी पता होनी चाहिए तुमको अच्छे से. एंड फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायो तो आई थिंक प्योरली वो नीट के प्रिपरेशन में हो जाता है,
मुझे तो उसमें ऐसे आज सच कुछ नहीं करना पड़ा था, बस यही है हिंदी एंड इंग्लिश एंड मैथ्स वगैरह में तो मुझे बहुत दिक्कत होती उस, वो तो दैट्स अ डिफरेंट टॉपिक ओनली. सो या आई होप कि सबको ये वीडियो पसंद आया हो एंड आई होप सबके डाउट्स भी इसमें क्लियर हो. द मोस्ट वी कुड डू इज टेल आवर स्टोरी हाउ वी मैनेज्ड एंड ऑल्सो थैंक यू गौरिश फॉर बींग अ पार्ट ऑफ दिस वीडियो. Thank you so much. Again, I would like to tell everyone ki please aap board ka board pe matlab itna tension mat lo. Pehle aapko din mein aapka pura NEET ka syllabus complete karna hai. Ekdam aapko bore ho gaya ki bhai abhi mere se nahi padha ja raha hai PCB. To fir aap English Hindi padho. And main to kehta hu ki boards mein jo unhone ek month ka time dete na wo ki paper and gap and paper and the 3-4 days which you get before every paper to prepare. I think that much time is absolutely sufficient. I think usse aapko कुछ उसमें सोचना नहीं है नीट के बारे में, सिर्फ बोर्ड के प्रिपेयर करना है. आई थिंक दैट ओनली वन मंथ इज मोर देन इनफ एंड बस उतना ही आप करो, एक पेपर दो बस एज अ प्रैक्टिस एंड वर्क वेरी स्मार्टली एंड रियली डजंट मैटर आपको 99% मिले या फिर आपको 82% मिले, डजंट रियली मैटर. आई थिंक व्हाट मैटर इज योर नीट स्कोर एंड ओनली फोकस ऑन दैट. एग्जैक्टली कोई नहीं पूछेगा तुमसे तुमको बोर्ड्स में कितना आया था, बट ये सब लोग जरूर पूछेगा तुम्हारी नीट में रैंक क्या थी. नीट में सो कीप दैट इन माइंड एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग.